हेलो गाइज, देखो आज लुलू का तबीयत खराब हो गया है। एक सप्ताह से लुलू का तबीयत खराब है, खांसी सर्दी हो गया है। ये देसी दवा है, लहसुन और घोड़गौच, ये जड़ी बूटी है। इसे गले में टांग दें, आज बहुत आराम से सोई है। ये देसी जुगाड़ के कारण, देसी दवा के कारण। आप लोग इसके वीडियो को लाइक का बटन दिखाना, लाइक करो, लाइक करे इसके वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करे। लुलू अब सबको बाय बोल दो। लुलू बाय कर दो, सबके सामने बेइज्जती मत करो। बाय कर दो ना, बाय कर दो, बाय बाय कर दो। चल काटो।